Hello dear learners, welcome back to our channel Learners Diary. In this video, we are going to solve 14 marks GTU question. In the previous videos, we have learned net asset method and capitalization method. I have uploaded the video of those methods. So this question is a combination of both the methods, net asset method as well as capitalization method. Okay, so it is the 14 marks question. So watch the video till the end, so it will help you to clear all the concepts regarding net asset value method and capitalization method. So without taking much of your time, let's start with today's question. It is a question paper of summer 2017. The following is the balance sheet of Ganesh Limited as on 31st March 2016. आपका balance sheet दी गई है. Liabilities, amount, asset amount, share capital, reserve, creditors, land and building, plant and machinery, marketable securities, stock, debtors and cash. ठीक है, ये सारी चीज़ें use होंगी. We'll discuss about it later. Now कुछ आपको additional information दी गई है. Based on that data, you have to think whether it is useful for net asset value method and for capitalization method. Profit before tax for the current year and amount 64 lakh. Profit before tax दिया गया. तो जब हमने formula discuss किया था, profit before tax हम use करते हैं capitalization method में. ठीक है, including 4 lakh extraordinary income. Extraordinary income दी गई है 4 lakh, वो हम minus करेंगे. Beside the firm on interest income rupees 1 lakh. Interest income, it is also income. तो हम क्या करेंगे, income minus करेंगे. Current year from the investment in marketable securities. It is not usual for the firm to have excess cash and invest in marketable securities. However, an additional amount of rupees 5 lakh per annum in the term of advertisement and other expenses will be required to spend for the smooth running of the business in the year to come. For future कंपनी जो है 5 लाख रुपीस एक्सपेंस हो रहा है उसका फॉर एडवर्टाइजमेंट एंड अदर रिलेटेड एक्सपेंस. ठीक है, इट इज़ आर एक्सपेंस, तो एक्सपेंस भी हम माइनस करेंगे. देन मार्केट वैल्यू ऑफ द लैंड एंड बिल्डिंग प्लांट एंड मशीनरी आर एस्टिमेटेड 90 लाख एंड 100 लाख रिस्पेक्टिवली. प्लांट एंड मशीनरी एंड लैंड एंड बिल्डिंग बोथ आर असेट्स, उसको हम यूज करते हैं नेट असेट मेथड में. ठीक है, in order to match the revalued figure of that fixed asset, additional depreciation of 6 lakh. Depreciation 6 lakh diya hai, to depreciation hum minus karte hain. To depreciation, agar aapko yaad ho, capitalization method mein se minus hota hai. Theek hai? To ye use hoga capitalization method mein. It's required to be taken into consideration. Effective corporate tax is 30%. Tax aapko diya 30%. The capitalization rate applicable to the business of such risk is 15%. Capitalization rate आपको दिया गया है KO. ठीक है, KO कितना है 15%. अब आपको कुछ और चीज़ additional information दी है. From the above case, compute the value of business value of equity share, price per equity share based on capitalization. मतलब पहला capitalization बोला गया है, दूसरा हमें पूछा गया है नेट असेट मेथड एंड तीसरा है फेयर प्राइस. तो सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, देन वील ओके. सो फर्स्ट वी आर गोइंग टू सॉल्व कैपिटलाइजेशन मेथड. तो कैपिटलाइजेशन मेथड जो हमने डिस्कस की थी उसका हम स्टेप्स फॉलो करते हैं ना. तो स्टेप वन क्या था, टू फाइंड आउट एनओपीएटी. हम अब एनओपीएटी फाइंड करेंगे. तो क्वेश्चन में जो भी चीज़ें हमें दी गई थी फटाफट उसको पुटअप कर लेते हैं एंड वी विल फाइंड एनओपीएटी. ठीक है, पर्टिकुलर अमाउंट. सबसे पहले क्वेश्चन में आपको दिया गया है प्रॉफिट बिफोर टैक्स. क्वेश्चन में आपको कितना दिया था प्रॉफिट बिफोर टैक्स, दैट इज 64 लाख. नेक्स्ट आपको दिया गया था एक्स्ट्राऑर्डिनरी इनकम, जो कि हम माइनस करेंगे. माइनस एक्स्ट्राऑर्डिनरी इनकम कितना दिया गया है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी इनकम दैट इज 4 लाख, ये माइनस होगा. देन आपको दिया गया था इन्वेस्टमेंट इनकम, ये भी माइनस होगा. इन्वेस्टमेंट इनकम वी हैव ऑलरेडी डिस्कस अबाउट इट. देन आपको क्वेश्चन में दिया गया है एडिशनल एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस. एडिशनल एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस कितना दिया था, एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस दैट इज
5 लाख, ये भी माइनस करेंगे. देन आपको क्वेश्चन में एक और चीज़ दी गई थी, दैट इज डेप्रिसिएशन. ठीक है, तो डेप्रिसिएशन इज ऑल्सो एक्सपेंस और ये चीज़ भी हमेशा माइनस होगी, तो इसको भी माइनस कर देते हैं. डेप्रिसिएशन वॉज 6 लाख. सारी चीज़ें हम प्रॉफिट बिफोर टैक्स में से इनकम एज वेल एज एक्सपेंस हमें माइनस कर देना. अगर आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी लॉस दिया होता तो प्लस करते, क्वेश्चन में नहीं है तो नहीं लिखेंगे. 64 माइनस 4 माइनस 1 माइनस 5 माइनस 6 यू विल गेट 48 एंड इट इज़ योर अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स. अब क्वेश्चन में हमें टैक्स दिया गया 30%, तो टैक्स माइनस करेंगे एट द रेट ऑफ 30%. तो 48 का 30% आएगा 14.4, माइनस कर देता तो आपको अमाउंट मिलेगी 33.60 एंड इट इज़ योर NOPAT. ठीक है, नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट आफ्टर टैक्स. या फिर कभी कभी क्वेश्चन में आपको पूछा जाता है यू हैव टू कैलकुलेट फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट, तो जो आपको आपका NOPAT आता है दैट इज़ योर फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट. वर्ड्स देख के कंफ्यूज नहीं होना है. ठीक है, फर्स्ट स्टेप क्या था, NOPAT फाइंड करना वी हैव डन. इन द सेकेंड स्टेप वी हैव लर्न टू कैलकुलेट KO. तो KO हमने फाइंड करना सीखा था, बट इस क्वेश्चन में आपको KO डायरेक्टली गिवन है. ठीक है, आपको दिया गया था कैपिटलाइजेशन रेट 15%, ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है. तो KO इज इक्वल्स टू 15%, दैट इज 0.15. ठीक है, स्टेप थ्री में हमने क्या सीखा था, स्टेप थ्री में हमने सीखा था टू फाइंड आउट वैल्यू ऑफ बिजनेस दैट इज VO. फॉर्मूला क्या था, NOPAT डिवाइडेड बाय KO. तो NOPAT हमारे पास कितना है 33.60, KO कितना है 0.15, डिवाइड कर देते हैं एंड वी विल गेट 224 लाख. ठीक है, वैल्यू ऑफ बिजनेस कितना आ रहा है 224 लाख रुपीस. फोर्थ स्टेप इज वैल्यू ऑफ इक्विटी. तो वैल्यू ऑफ इक्विटी में हमने सीखा था वैल्यू ऑफ बिजनेस माइनस डिबेंचर माइनस प्रेफरेंशियल, बट इस क्वेश्चन में आपको सिर्फ शेयर कैपिटल इक्विटी शेयर्स दिए, ना ही आपके पास डिबेंचर है ना ही आपके पास प्रेफरेंस शेयर है. जब भी ऐसे सिचुएशन आए तो क्या करना है, वैल्यू ऑफ बिजनेस माइनस एक्सटर्नल लाइबिलिटीज. ठीक है, External liabilities, that means it is your current liabilities and it is your sundry creditors. कितना दिया है 30, तो क्या करेंगे, VO is 224 minus 30, you will get rupees 194 lakh. ठीक है, value of equity कितना आ रहा है 194 lakh. नाउ आपको एट द एंड क्वेश्चन बोला गया था वैल्यू पर शेयर या फिर प्राइस पर शेयर लिखा था, तो वैल्यू पर इक्विटी शेयर. तो वैल्यू पर इक्विटी शेयर हमने सीखा था क्या फॉर्मूला आता था, वैल्यू ऑफ इक्विटी डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ इक्विटी शेयर. वैल्यू ऑफ इक्विटी हमारे पास कितनी है 194, नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स कितना, शेयर्स की वैल्यू कितनी है 100 लाख, एक शेयर की प्राइस 100, तो नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स इज इक्वल्स टू शेयर प्राइस अपॉन नंबर ईच प्राइस. सो 100 अपॉन 100 इट इज़ 1. तो 194 डिवाइडेड बाय 1 आपका वैल्यू पर शेयर कितना आएगा 194 रुपीज़. ठीक है, क्लियर. सो इट इज़ योर कैपिटलाइजेशन मैथड. एंड मैंने कुछ और क्वेश्चंस पेपर भी देखे, वहाँ पर सिर्फ ये चीज़ें पूछी गई, आपको पूरा कैपिटलाइजेशन मेथड पूछा गया है. एवरीथिंग इज सेम इन फ्यू ऑफ द क्वेश्चन, इट इज क्यू इज चेंज, लाइक हियर इज 15% एंड फ्यू ऑफ द क्वेश्चन इज 16%. ठीक है, तो सारी चीज़ें आपको सेम दी गई हैं एंड इट इज आस इन द 7 मार्क्स. सो जस्ट टू प्रैक्टिस ऑफ दिस क्वेश्चन इज वेल. नाउ फर्स्ट क्वेश्चन इज डन. सेकेंड हमसे क्या, सो फर्स्ट क्वेश्चन वॉज डन, नाउ सेकेंड क्वेश्चन. सो सेकेंड क्वेश्चन में क्या पूछा गया, ऑल्सो डिटरमाइन वैल्यू ऑफ बिजनेस पर एज पर नेट असेट मैथड. ठीक है, सेकेंड मैथड इज नेट असेट मैथड पूछा गया.
assets are to be valued at market value for this purpose, and the value of goodwill is to be considered, which is rupees 6 lakh as per valuation of goodwill. यहाँ पर आपको नेट एसेट मैटर से फाइंड करना है. एंड क्या लिखा है, असेट्स आर वैल्यूड एट मार्केट वैल्यू. तो मार्केट वैल्यू के लिए हमें सिर्फ दो चीज़ें ही क्वेश्चन में दी गई थी, दैट इज़ लैंड एंड बिल्डिंग एंड प्लांट एंड मशीनरी. ठीक है, लैंड एंड बिल्डिंग कितना दिया है आपको, इट इज़ 90 लाख एंड प्लांट एंड मशीनरी वॉज 100 लाख. इसके अलावा बाकी चीज़ों से रिलेटेड आपको कोई भी मार्केट वैल्यू नहीं दिए, तो ये हम एज इट इज़ लिखेंगे. ये लैंड एंड बिल्डिंग एंड प्लांट एंड मशीनरी के लिए मार्केट वैल्यू दी गई है, तो ये वैल्यू हम यूज़ नहीं करेंगे. अगर क्वेश्चन में आपको मार्केट वैल्यू नहीं दी होती तो एज इट इज़ लिखते हैं. ठीक है, तो फटाफट लिख लेते हैं. नाउ नेट एसेट मेथड पर्टिकुलर अमाउंट, सो सारी एसेट्स हम टोटल करेंगे, तो यहाँ पे लिख देते हैं एसेट्स. तो एसेट्स में सबसे पहले है लैंड एंड बिल्डिंग, मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ. लैंड एंड बिल्डिंग आपको कितना दिया था, यहाँ पे 40 लाख दिया था. ठीक है, बट ये वैल्यू हम यूज़ नहीं करेंगे, हम मार्केट वैल्यू यूज़ करेंगे, दैट इज़ 90. लैंड एंड बिल्डिंग के बाद आपको क्वेश्चन में दिया गया है प्लांट एंड मशीनरी, तो प्लांट एंड मशीनरी वॉज 100. इसके बाद आपको एडजस्टमेंट में एक और चीज़ दी गई है, दैट इज़ गुडविल. ठीक है, क्या लिखा, गुडविल इज़ ऑल्सो टू बी कंसर्न विच इज़ रुपीज 6 लाख. क्वेश्चन में आपको 6 लाख गुडविल दी गई है, अगर क्वेश्चन में दी गई हो तो प्लस करना है, नहीं दी गई हो तो नहीं आएगा. ठीक है, तो यहाँ पर लिख लेते हैं गुडविल इज 6 लाख. देन इसके अलावा कोई भी मार्केट वैल्यू हमारे पास नहीं है, तो बाकी सारी चीज़ें मार्केटेबल सिक्योरिटी, स्टॉक, डेटर्स, कैश एंड बैंक एज इट इज़ लिख देना. क्लियर, तो हमने सारी चीज़ें नोट डाउन कर दी. ठीक है, सारी एसेट्स लिख दी, मार्केटेबल सिक्योरिटी, स्टॉक, डेटर्स एंड कैश. अब सबको टोटल कर देता है, तो टोटल एसेट सारी चीज़ें जब हम प्लस करेंगे, वी विल गेट 246. ठीक है, तो टोटल एसेट्स कितना आ रहा है, 246. अब हम कौन से मेथड फाइंड करें, नेट एसेट. सिंपली मीन्स एसेट में से लाइबिलिटी माइनस कर देने, तो माइनस करंट लाइबिलिटीज. तो करंट लाइबिलिटीज क्वेश्चन में आपको सिर्फ एक ही चीज़ दी गई है, दैट इज़ योर क्रेडिटर्स. एज इट इज फटाफट लिख देते हैं यहाँ पे क्रेडिटर्स अमाउंट इज 30. सो 246 माइनस 30 क्या अमाउंट आएगी, 216, एंड इट इज़ योर नेट असेट. ठीक है, नेट असेट हमारे पास क्वेश्चन में आ चुके, बट क्वेश्चन में आपको बोला गया था वैल्यू पर शेयर फाइंड करना. तो जब हमने फॉर्मूला वीडियो बनाया था, तो हमने डिस्कस किया था कि नेट असेट वैल्यू दो तरीके से फाइंड होती है. अब यहाँ पे हमारे पास नेट असेट आ चुकी है, उसके रिलेटेड आपको प्रेफरेंस शेयर, इक्विटी शेयर नहीं दिए, तब क्या हम अप्लाई करेंगे, वी विल अप्लाई विद दिस मेथड. तो वैल्यू पर शेयर फाइंड करना क्या करेंगे, नेट असेट डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर्स. तो यहाँ पे लिखते हैं वैल्यू पर शेयर इज इक्वल्स टू नेट असेट डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर्स. तो नेट असेट कितना है हमारा, 216. नंबर ऑफ शेयर्स हमने ऑलरेडी यहाँ पर कैलकुलेट किया ही है. ठीक है, नंबर ऑफ शेयर्स हमने कैपिटलाइजेशन मेथड में ही कैलकुलेट किया था, दैट इज 1. तो वापस कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर हम लिख देंगे 216 डिवाइडेड बाय 1. सो आपका वैल्यू पर शेयर कितना आ जाएगा, रुपीज 216. क्लियर, सो ये थी नेट असेट मेथड. नाउ इन द थर्ड क्वेश्चन, डिटरमाइन फेयर प्राइस ऑफ एन इक्विटी शेयर. द फेयर प्राइस ऑफ एन इक्विटी शेयर इज टू बी टेकन एज एन एवरेज ऑफ प्राइसेस एस्टिमेटेड अकॉर्डिंग टू द कैपिटलाइजेशन मेथड एंड नेट असेट मेथड. आपको फेयर प्राइस कैलकुलेट करने के लिए कहा गया, और बेस्ड ऑन कैपिटलाइजेशन एंड नेट असेट मेथड क्लियरली मेंशन इट इज द एवरेज ऑफ बोथ द प्राइसेस. तो फटाफट कैलकुलेट करते हैं. ओके, नाउ फेयर प्राइस मेथड पर्टिकुलर अमाउंट वैल्यू पर शेयर बेस्ड ऑन कैपिटलाइजेशन मेथड. तो कैपिटलाइजेशन में वैल्यू पर शेयर कितना आया था, 194 आया था. ठीक है, नाउ वैल्यू पर शेयर बेस्ड ऑन नेट असेट मेथड. तो नेट असेट मेथड का वैल्यू पर शेयर कितना आया था, 216. नाउ वी हैव टू कैलकुलेट
फेयर प्राइस. तो फेयर प्राइस के लिए क्वेश्चन में क्या क्लियरली मेंशन था कि आपको एवरेज लेना है. एवरेज दैट मीन्स 194 प्लस 216 डिवाइडेड बाय 2. तो अमाउंट आएगी 205. सो 205 इज योर फेयर प्राइस. ठीक है. सो आई होप दिस क्वेश्चन इज क्लियर टू यू. इन दिस क्वेश्चन वी लर्न एक्चुअली 3 मैथड्स: कैपिटलाइजेशन मैथड, नेट असेट मैथड एंड फेयर प्राइस मैथड. So if you have any kind of queries or if you are struggling while doing this kind of question, you can ask in the comment box. I'll reply. And in the upcoming videos, we are going to learn about company comparable approach or discounted cash flow methods. Okay, so stay connected with me and do as much as practice you can. And thank you so much for your precious time. And thanks a lot.